आज ये बंटा पहले इस चंपा को, फिर इस बंटी को और अंत में इस चमेली को पटाता है, जहाँ सबसे पहले ये बंटा अपनी चमेली को खेल में लगाकर भागता है और अपनी बंटी के पास जाता है, जिससे तो बंटी बहुत ही ज्यादा खुश हो जाती है, जिसे बंटा एक गिफ्ट देता है और अब एक मास्क निकालकर बंटी की आंखों पर लगा देता है ताकि बंटी को कुछ ना दिखे, और तभी बंटा यहाँ से भी भाग कर जाता है और अब अपनी चंपा के पास जाता है, जिसे भी एक गिफ्ट देता है जिसमें तो सोने की चेन होती है, जिसे देखकर तो चंपा बंटा को गले से लगा लेती है और तभी बंटा वहाँ से भागकर अपनी बंटी के पास आता है, जहाँ बंटी को तो आईफोन निकलता है, जिससे ये बंटी भी बंटा को गले से लगा लेती है। लेकिन अब जब ये बंटा इस चमेली के पास आता है तो यहाँ जो बवाल होता है उसे जानने से पहले प्लीज वीडियो को एक लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा। तो बंटा इस चंपा को सोने की चेन और इस बंटी को आईफोन देता है, लेकिन इस चमेली को तो सोने की रिंग ही पहना